हेलो गाइस, आज यूट्यूब पे है सेकंड डे सेकंड ब्लॉग। आज हम आपको साइड पे बताएंगे कि बिग साइज़ के भी टॉयलेट बाथ होते हैं। वैसे तो नॉर्मली देखे गए 6x9, 6x7, 6x6 ये साइज़ के होते हैं, पर आज हम दिखाएंगे आपको 7x9 का। ये फुल्ली लग्जरियन मॉडिफाई होने वाला है। अभी सिविल वर्क हो रहा है इस पर। तो अंदर से देख सकते हैं आप, लेंथ इसकी 12 फीट है, वेट इसकी 7 फीट। इसमें फुल्ली लग्जरी टॉयलेट बनेगा। मिलते हैं इंटीरियर के टाइम।